ये घटना मेरे साथ कैंपिंग पर जाते हुए हुई। तब कैंपिंग करते हुए आधे रास्ते में मुझे एक हाइकर मिला जो रात बिताकर नेक्स्ट डे मुझे ऊपर मिलने वाला था। लेकिन जब मैं ऊपर पहुंचा और 2 रात बिताकर तीसरे दिन नीचे लौटने लगा, बट तब तक भी वो हाइकर ना आया था, तो मैं उसकी कैंपिंग साइट के पास से गुजरने लगा। तब वहाँ मुझे उसका टेंट लगा दिखा, तो मैं फौरन पास गया, बट अंदर कोई ना था। तो आसपास देखने पर मुझे जंगल की तरफ हल्की रोशनी दिखी एंड पहुँच कर देखा कि ये एक हेडलैम्प की रोशनी थी जो शायद उसी हाइकर का गिर गया होगा। तो उस हेडलैम्प को देख मैं समझ गया कि हाइकर के साथ कुछ ना कुछ तो गलत हुआ है। कि इतने में ही मुझे जंगल के अंदर से लाल आंखों वाले भूतिया छलावे दिखने लगे। उन्हें देख मेरी सिट्टी पिट्टी गुल हो गई और मैं उनसे माफी मांग वहाँ से भागने लगा और लौटकर कभी कैंपिंग न गया।